दोस्तों, बच्चों को खांसी जुकाम या कफ की प्रॉब्लम है तो ऐसे में यदि बच्चे को खांसी जुकाम है तो थोड़ा सा सरसों का तेल हाथ की हथेली पर ले लें और बच्चे के छाती पर मालिश करें। इससे बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। यदि बच्चे के छाती पर कफ जम गया है तो ऐसे में आप थोड़ा सा गाय का घी ले लें और बच्चे की छाती पर मलेंगे तो इससे कफ पिघल कर बाहर आ जाएगा और बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा।